कुछ फनी रेलवे स्टेशनों के नाम बताने जा रहा हूँ जिन्हें सुनकर आपकी हंसी छूट जाएगी। लास्ट के 4 स्टेशन तो ऐसे हैं जिन्हें सुनकर आपका पेट दर्द करने लग जाएगा। संबंधों पर आधारित कुछ रेलवे स्टेशन है, जैसे जोधपुर का बाप रेलवे स्टेशन, सिरोही राजस्थान में नाना रेलवे स्टेशन, जोधपुर में ही है एक साली रेलवे स्टेशन, राजस्थान में ही है ओढ़निया चाचा रेलवे स्टेशन, तेलंगाना का बीबी नगर रेलवे स्टेशन। अब कुछ रेलवे स्टेशन पशु पक्षियों पर आधारित है, जैसे काला बकरा रेलवे स्टेशन जालंधर में है, सोनभद्र जिले का बिल्ली रेलवे स्टेशन, कर्नाटक का कुत्ता रेलवे स्टेशन, कर्नाटक में ही एक है भैंसा रेलवे स्टेशन,